हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू के चैनल। और आज हम अपने प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे। मतलब पतंजलि का प्रोडक्ट है गोधन अर्क। इसके फ़ायदे ये हैं कि आपकी ओबेसिटी में मतलब मोटापा जिन्हें रहता है उसमें हेल्पफुल रहता है। किसी को अस्थमा हो रहता है या कफ रहता है या फिर सर्दी ज़ुकाम में भी हेल्प कर देता है ये। स्किन डिजीज़ में बहुत हेल्पफुल होता है। मतलब मुझे तो ये इसलिए पसंद है क्योंकि जिसे जिन्हें गैस वगैरह की प्रॉब्लम होती है, एसिडिटी जिन्हें जलन रहती है, उनके लिए बहुत अच्छा है और मुझे बहुत फ़ायदा मिला है इससे। मतलब अब तो जनरली मतलब मैं इसे 2 या 3 दिन में लेता हूँ। पहले मैंने रेगुलर लिया है 1 मंथ से। इसे लेने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है। 10 ml इसे लेना है और जस्ट दुगना पानी, मतलब 20 ml आपको पानी। तो बहुत अच्छा है, आप इसे ट्राई करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।